हेलो व्यूवर्स, अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम है सैयद हन्नाद शाहिद और मेरे चैनल का नाम भी है सैयद हन्नाद शाहिद। आप इसको लाइक करें, सब्सक्राइब करें। आज की हमारी फ़्लाइट कराची से दुबई की है और ये हमारा कराची एयरपोर्ट का टनल है जिससे हम जा रहे हैं टूवर्ड्स अपने जहाज़ की तरफ, और हम जा रहे हैं एमिरेट्स से। और ये हमारा जहाज़ आ गया जिसके आपको विंग्स नज़र आ रहे होंगे और इंजन नज़र आ रहा होगा। और ये सारा नीचे गाड़ियाँ वाड़ियाँ चल रही हैं एयरपोर्ट पे, जो लगेज वगैरह की होती हैं और सारी। और ये आगे लोग जा रहे हैं जो सब दुबई की तरफ जा रहे हैं। और ये लेडर्स आ गई। इन लेडर से सारा स्टाफ जाता आता है। उसके अलावा जो इंजीनियर्स होते हैं जो रूटीन चेकअप्स करते हैं जहाज़ के, जो फ्लाइट चेकअप्स होते हैं, वो सब चीज़ें होती हैं इधर से सारी। और हम बड़ी कोशिश कर रहे थे कि हम कराची एयरपोर्ट की कोई वीडियो वगैरह बनाएं, लेकिन ड्यू टू सिक्योरिटी पॉइंट ऑफ व्यू हम कोई वीडियो नहीं बना सके, क्योंकि आपको पता है अभी कुछ अर्से पहले हमला वगैरह हुआ था, अटैक हुआ था कराची एयरपोर्ट पर, कुछ साल हो गए तो इस बार, तो उस वजह से हम वीडियो वगैरह नहीं बना सकते। और ये मैडम खड़ी हुई हैं जो हमारा बोर्डिंग पास देखेंगी और फिर वो हमें उसके बाद बताएंगी कि भाई आपकी सीट कौन सी है। और मैं ट्रैवल कर रहा हूँ इकनॉमी से, और जो कराची से दुबई जाते हैं जहाँ, उसके अंदर बिज़नेस क्लास होती है और इकनॉमी क्लास होती है, फर्स्ट क्लास नहीं होती। और ये मैं थोड़ा सा अपना कैमरा एडजस्ट कर रहा हूँ। और ये फ़्लाइट हमारी है 1 घंटा 55 मिनट की, बोइंग 777-300 है एमिरेट्स का। और ये मैं आपको थोड़ा सा अंदर का भी दिखा देता हूँ। ये स्क्रीन लगी हुई है और उसके अलावा जो है ये जहाज़ का सब लोग बैठे हुए हैं, कोई लगेज रख रहा है, कोई कुछ कर रहा है, कोई कुछ कर रहा है। और ये अब हमारा जहाज़ पुश बैक कर रहा है और इंजन्स वगैरह स्टार्ट हो गए हैं जहाज़ के। इस जहाज़ के अंदर होते हैं GE90, आगे वो मैंने बताया हुआ भी है, सारा कुछ लिखा हुआ आ रहा है नीचे सारी चीज़ें कि इंजन्स वगैरह कौन से हैं इन जहाज़ों में। एमिरेट्स GE90 यूज़ करती है, वरना दूसरी एयरलाइंस दूसरी कंपनीज़ के भी इंजन्स यूज़ करती हैं। और ये हमारा जहाज़ अब हमारा पुश बैक हो रहा है। और आप लोगों को एक सजेशन है, जब भी आप लोग वीलॉग बनाया करें तो कोशिश किया करें कि GoPro से बनाएं, क्योंकि उसकी स्टेबिलिटी बहुत अच्छी है। आराम से आपका उसके साथ पूरी उसकी किट आती है, आप उसको फिक्स कर लें कहीं पे भी और आपकी वीडियो बहुत अच्छी बनती है उससे। और हम लोग GoPro यूज़ करते हैं इसमें। और ये अब देखें, आप देख रहे होंगे कि हमारा जहाज़ जो है वो पुश बैक हो रहा है। ये जैसे कि मैंने आपको बताया था कि इसमें G90 के इंजन होते हैं। आगे हम आपको और जहाज़ों के पूरे वीलॉग्स वगैरह बनाए हमने, जो हम आगे वीडियो डालेंगे, जो हम आपको देंगे, सारी चीज़ें बताएंगे। इसके अंदर 777 है, A380 है, एयरबस का A350 है और एयरबस का ही A380 है, और 777-300 है, इसके भी पूरे वीलॉग हैं। इसमें कॉकपिट हो गया, आपका लगेज एरियाज़ हो गए और सब चीज़ें उसमें हमने मेंशन की हुई हैं, डिटेल्स बताएंगे सारी हर चीज़ की। और ये अब हमारा जहाज़ टैक्सी हो रहा है टूवर्ड्स रनवे। और ये हमारी फ़्लाइट है सुबह की 7 बजे की। और ये अब हमारा जहाज़ जो है वो आ गया है रनवे पे, और अब ये टेक ऑफ करेगा कराची इंटरनेशनल एयरपोर्ट से। और ये देखें, हमारा जहाज़ हो गया है टेक ऑफ। और दिन के सफ़र का एक फ़ायदा ये है, जब आप सुबह में करते हैं तो उससे ये है कि आप आराम से सारी चीज़ें देख सकते हैं। अभी आगे जो है नेशनल स्टेडियम भी आएगा और कायद-ए-आज़म का मज़ार भी आएगा,
और बहुत सारी चीज़ें आएंगी जो आप आराम से देख सकते हैं। और हम लोगों को ग्रीनरी की बहुत ज़रूरत है, क्योंकि जब हम ऊपर से कराची को देखते हैं तो ऐसा लगता है कोई कंक्रीट का पूरा शहर है। ग्रीनरी गायब है, हमारे शहर में है ही नहीं बिल्कुल भी। प्लांट्स वगैरह, ट्रीज़ वगैरह ये वो कुछ है ही नहीं, जो हमें लगाने चाहिए, जो प्राइम मिनिस्टर साहब भी कहते हैं, इमरान खान साहब, उसको भी हमें करना चाहिए। क्योंकि आप देखें बिल्कुल ऐसा लगता है कंक्रीट है। और ये देखें, ये गोल गोल सा आ रहा होगा, वाइट वाइट सा हुआ हुआ है ऊपर से आ रहा ना सरफेस, ये जो है ये है नेशनल स्टेडियम। और अभी जब हम आगे जाएंगे तो हमें कायद आज़म का मज़ार भी नज़र आएगा, लेकिन वो बहुत छोटा सा नज़र आ रहा है, क्योंकि बहुत हम शायद दूर हैं उस जगह से, इस वजह से। लेकिन देखें ग्रीनरी बिल्कुल भी नहीं है, हम लोगों को करना चाहिए। रूफ टॉप गार्डन्स वगैरह बनाएं, अपने घरों के ऊपर बनाएं, बिल्डिंग्स के ऊपर बनाएं, ताकि थोड़ा एटमॉस्फेयर भी अच्छा हो हमारे शहर का। और फ्लाइट करना तो आपको पता है हर बंदे को ही पसंद आता है। ये देखें, ये है कायद आज़म का मज़ार, बहुत छोटा सा नज़र आ रहा है दूर से, और उसके भी आगे पीछे ग्रीनरी को इतनी खास नहीं हुई हुई, दो जगह पे हुई हुई है, बाकी वो भी सब जो है खाली पड़ा हुआ है, ऐसा कुछ हुआ नहीं हुआ। और जो है रनवे से लेके और कराची, मतलब आप अरेबियन सी तक पहुंच जाते हैं 6.5-7 मिनट तक, ज़्यादा टाइम नहीं लगता। ये सारा हमारा अरेबियन सी शुरू हो गया है, इसमें हमारा वो भी होगा सारा, जो भी पोर्ट वगैरह हैं हमारे, और सारी चीज़ें, ये सब आपको नज़र आ रही होंगी इस वीडियो में। बहुत जल्दी ख़त्म हो जाता है। और ये थोड़ा सा हम आपको बताते हैं आइस के बारे में, जिसमें इंफॉर्मेशन है, कम्युनिकेशन है और इंटरटेनमेंट है। आई फॉर इंफॉर्मेशन, सी फॉर कम्युनिकेशन, ई फॉर इंटरटेनमेंट। और ये टुडेज़ फ्लाइट में इसमें आपको बता देंगे कि ग्राउंड स्पीड कितनी है जहाज़ की, और जहाज़ किस किस रूट से जाएगा, सारी चीज़ें आ जाती हैं इसमें। एटीट्यूड पता चल जाता है जहाज़ का क्या है। ये कम्युनिकेशन आ गया, इसमें आप वाईफाई यूज़ करें, लैपटॉप यूज़ करें, जो भी आपका दिल चाहे आप यूज़ कर सकते हैं, कर सकते हैं। मेल्स वगैरह देखें जो भी। ये एंटरटेनमेंट आ गया, इसमें मूवीज़ हैं, ड्रामे वगैरह होते हैं, बॉलीवुड है, हॉलीवुड है, पाकिस्तानी है, और भी दूसरी हैं, अरबिक भी हैं, बहुत सारी चीज़ें होती हैं इसके अंदर। अच्छा टाइम पास हो जाता है अगर आप एक लंबी फ़्लाइट ले रहे हैं, जो कि हम आपको आगे दिखाएंगे सारी चीज़ें। ये बोइंग 777-300 का जो है सेफ्टी इंस्ट्रक्शन कार्ड है। इसके अंदर आपको बताते हैं कि भाई अगर इमरजेंसी हो जाए तो आपने किस तरह से इवैक्यूएट करना है, और इसके अंदर आपको बताते हैं कि भाई लाइफ जैकेट कैसे यूज़ करनी है आपने। और बोइंग 777 के अंदर जो है वो 10 गेट होते हैं, इमरजेंसी गेट जो होते हैं वो 10 होते हैं। 5 राइट साइड पर होते हैं और 5 लेफ़्ट साइड पर होते हैं। और भी बहुत सारी चीज़ें होती हैं इसके अंदर। और ये हमारा LCD वाला जॉयस्टिक आ गया, इसमें से यूज़ करना चाहें तो आप इधर से यूज़ कर सकते हैं। ये जो है ट्रे आ गई, जिसमें आपका लंच देते हैं, ब्रेकफास्ट देते हैं, डिनर देते हैं, जिस हिसाब से भी आपकी फ़्लाइट होती है उस हिसाब से आपको चीज़ें इसमें देते हैं। और इसका लेग रूम भी अच्छा है, मतलब जो बैठने की जगह है, टांगे वांगे रखने की, आप देखें बहुत इजी है, बहुत आसान है, कोई इतना नहीं है। और ये देखें हमारी घड़ी में टाइम हो रहा है 8:00 और ये इन्होंने हमें ब्रेकफास्ट सर्व किया है। इसमें जूस भी है, और इसमें पानी भी है, इसमें बटर भी है, इसके अंदर फ्रूट्स भी हैं, बन भी है, और ये छोटा सा मिल्क दिया हुआ है, क्योंकि वो आपको कॉफ़ी देते हैं ब्लैक फॉर्म में, या चाय देते हैं आपको ब्लैक फॉर्म में, वो आगे हम आपको दिखाएंगे, बताएंगे। और ये हमारे नगेट्स है आज के ब्रेकफास्ट में, और साथ में ऑमलेट है, स्टफ़ ऑमलेट, और साथ में कबाब है। ये हमारी ब्लैक कॉफ़ी आ गई। और ये कटलरी आ गई, ये स्टेनलेस स्टील की होती है, बहुत अच्छी बात है।
अच्छा देखें, ये हमें सॉल्ट भी देते हैं, इसमें शुगर भी है, ब्लैक पेपर भी है, सब चीज़ें अलग अलग देते हैं। जैसे कि मैंने आपको बताया, कटलरी है स्टेनलेस स्टील की, ये बन है। देखें, ये मैंने आपको बताया ना ब्लैक कॉफ़ी या ब्लैक टी देते हैं, तो इस तरह से आपने दूध डाल लिया और उसके बाद आप इसको जो है अपना चमचे से घुमा लें। ये भी देखें, अभी चमचे से घुमाएंगे और आपकी जो चाय या कॉफ़ी है वो तैयार हो जाएगी। ये है, बहुत इजी तरीका है और व्यू बहुत अच्छा है बाहर का। और ये मूवी भी चल रही है और ये देखें मैं बैठ के खा रहा हूँ क्योंकि मुझे भूख बहुत ज़्यादा लग रही थी, इस वजह से मैंने कहा ज़रा खाना सही खाना चाहिए, बल्कि ब्रेकफास्ट सॉरी खाना क्या है। ये हमारा बाहर का सारा व्यू आ रहा है। अच्छा, दुबई की फ़्लाइट में सबसे अच्छी बात यह है कि आपको सी भी मिलता है, माउंटेन्स भी मिलते हैं और डेजर्ट भी मिलता है, वो भी हम आपको आगे दिखाएंगे। और ये हमने खाना खा लिया है और ये साथ में एक मूवी भी चल रही थी, देखा वो भी देख लें थोड़ी सी। ये हमारा विंग स्पैन आ गया, ये हम जहाज़ का आपको हल्का सा ओवरलुक दे रहे हैं। लोग खाना वाना खा के बैठ गए, ब्रेकफास्ट सॉरी, और कोई मूवी देख रहा है, कोई कुछ कर रहा है, जो जिसका दिल चाह रहा है। और ये जब हम फ़्लाइट इंफॉर्मेशन में जाते हैं ना, तो इसमें सारी चीज़ें आ रही होती हैं कि आपके जहाज़ की हेडिंग कितनी है, कितनी फीट पे उड़ रहा है, और सारी चीज़ें ग्राउंड स्पीड बता रहे होते हैं, सारी चीज़ें बता रहे होते हैं। उसमें ये भी बताते हैं कि अभी समंदर में हैं या खुश्की में, ड्राई एरिया में या सी एरिया में, जो इस तरह की सारी चीज़ें। ये लैंडिंग से पहले थोड़ा सा दुबई एयरपोर्ट का बताते हैं इसके अंदर कि चेक इन कैसे हो रहा है, चेकआउट कैसे हो रहा है, सिक्योरिटी, पासपोर्ट कंट्रोल और ये सारी चीज़ें, ताकि जब आप उतरे तो आपको ज़्यादा प्रॉब्लम हो, मतलब लगेज वगैरह ढूंढने में। ये देखें माउंटेन आ गए सारे दुबई से पहले। बड़ा ज़बरदस्त व्यू होता है भाई सुबह की फ़्लाइट का या दोपहर की फ़्लाइट का, क्योंकि आगे जो हमारी सारी फ़्लाइट्स हैं वो भी हमारी कुछ सुबह की हैं, कुछ रात की हैं, जो आगे हम व्लॉग्स वगैरह आएंगे हमारी। और ये देखें डेजर्ट आ गया, बहुत ज़बरदस्त मज़ा आ रहा होता है। और ये देखें सी आ गया दुबई से पहले, और यहाँ पे अब हम लैंड करने वाले हैं, क्योंकि आप देख रहे हैं जितने भी जहाज़ के फ्लैप्स हैं ये फ्लैप्स कहलाते हैं। और जब हम लैंड कर लेते हैं तो स्पॉयलर्स खुलते हैं, जिसको हम कहते हैं एयर ब्रेक्स। वो हम आपको वो भी सारी चीज़ें बताएंगे आगे, क्योंकि हमने पूरे जहाज़ों पे भी व्लॉग्स बनाए, वीडियोस वगैरह बनाई हैं सारी, तो उसके बारे में भी हम आपको सारी आगे इन्फॉर्मेशन देंगे, ठीक है, आगे हमारे व्लॉग्स आते रहेंगे। और बेसिकली हमने दुबई का इसलिए करा है कि भाई अगर कोई बंदा दुबई से अगर कोई बंदा एमिरेट्स यूज़ कर रहा है और तो उसको लामहाजा दुबई जाना पड़ता है कनेक्टेड फ़्लाइट के लिए, उसको फिर 2 घंटे 3 घंटे 4 घंटे रुकना पड़ता है। तो इस वजह से हम आगे चल के आपको सारे दुबई के एयरपोर्ट के भी व्लॉग्स बताएंगे, स्मोकिंग लाउंजेस किधर है, वॉशरूम किधर है, स्नैक्स वगैरह आपने लेने हैं बाय करने किधर है, वेटिंग एरियाज़ किधर है, ये वो सारी चीज़ें इस तरह। तो इस वजह से हमने दुबई का जो एयरपोर्ट है उसको हमने फोकस किया है। उसके अलावा हम भी आपको आगे इस्तांबुल के एयरपोर्ट भी दिखाएंगे आगे वाली वीडियोस में, और बहुत सारी एयरपोर्ट्स भी आएंगे और दूसरी एयरलाइंस भी आएंगी, सारी चीज़ें आएंगी। यूरोप के भी कुछ हिस्सों में हम गए हैं, वो भी आगे हमारे व्लॉग्स में आएंगी सारी चीज़ें। और अब ये हम फाइनली दुबई में आ गए और अब हमारा जहाज़ लैंड करने वाला है कुछ ही देर में। मुझे उम्मीद है आप लोगों को मेरी वीडियो अच्छी लगी होगी और आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और लाइक भी करें, ताकि आने वाली वीडियोस आप लोगों को पता चलती रहें सारी चीज़ें मेरी, और जो भी आगे मेरे व्लॉग्स आएंगे, जो भी सारी हम इंफॉर्मेशन देंगे आगे चल के ट्रैवलिंग के हवाले से, क्योंकि हम लोग अभी बहुत ट्रैवलिंग कर रहे हैं, तो आहिस्ता आहिस्ता हम वीडियो अपलोड कर रहे हैं एडिटिंग करके। अब ये ऑलमोस्ट हम देखें आप लैंड कर रहे हैं दुबई एयरपोर्ट पे। टर्मिनल 3 पे, एमिरेट्स टर्मिनल 3 पे लैंड करता है। और ये हम लैंड कर गए, तो ये देख रहे हैं आप स्पॉयलर्स खुल रहे हैं, ये एयर ब्रेक्स होती है, जहाज़ को रोकने के लिए बहुत काम आती है। अल्हम्दुलिल्लाह
बहुत अच्छी लैंडिंग रही हमारी आज की। उम्मीद है आप लोगों को हमारी वीडियो बहुत अच्छी लगी होगी, और प्लीज़ आप इसको लाइक और सब्सक्राइब लाजमी करें ताकि आगे की वीडियोस भी आप लोगों को मिलती रहें हमारी, और इन्फॉर्मेशन मिलती रहे। और ये छोटा सा हम दिखा रहे हैं आपको जहाज से टूवर्ड्स दुबई एयरपोर्ट टनल। उसके बाद हम हमारा दुबई एयरपोर्ट का अलग पूरा व्यू होगा, तो नेक्स्ट वीडियो में आप लोग सारी चीज़ें देखिए। ये दुबई एयरपोर्ट का टनल है, हम जहाज से निकल के टूवर्ड्स अंदर जा रहे हैं, एयरपोर्ट के अंदर जा रहे हैं। और ये हमने आपको छोटा सा दिखा दिया टनल दुबई एयरपोर्ट का। और तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़। आप उम्मीद है कि आप लोगों को हमारी वीडियो ये पसंद आई होगी, और नेक्स्ट वीडियो में हम आपको और चीज़ें भी दिखाएंगे। अल्लाह हाफ़िज़।